पहले के ज़माने में लोग ज़रूरी चीज़ों को लिखने के लिए पेपर का इस्तेमाल करना शुरू किया था। वक्त के साथ जब टेक्नोलॉजी और लिखने की ज़रूरत बढ़ने लगी, तो लोगों ने महसूस किया कि हाथ से लिखने में बहुत सारा वक्त लगता है। अगर तेज़ी के साथ लिखें, तो समझना मुश्किल हो जाता है। फिर लोगों के दिमाग में ये आइडिया आया कि एक ऐसा टाइपिंग मशीन बनाना चाहिए, जिसके ज़रिए पेपर पर लिखना आसान हो जाए। 16वीं सदी से लेकर 18वीं सदी तक अलग अलग वैज्ञानिकों और आविष्कारकों ने मिलकर टाइपराइटर को बनाने की कोशिश की थी। ये सब टाइपराइटर सक्सेस तो नहीं हुए, मगर कुछ वैज्ञानिकों को मदद मिली इससे। 19वीं सदी में विलियम ऑस्टिन बोर्ड नाम के आविष्कारक ने पहली बार टाइपिंग मशीन टाइपोग्राफर नाम से आविष्कार किया था। ये इतनी स्लो थी कि हाथ से लिखने वाले भी इससे तेज लिखते थे। इस टाइपराइटर को कभी कमर्शियल के रूप में इस्तेमाल नहीं किया गया, मतलब इसको किसी ने खरीदा ही नहीं। 1865 में रासमस मलिंग हंसे नाम के डेनमार्क के आविष्कारक ने हंसे राइटिंग बॉल नाम के टाइपराइटर को आविष्कार किया था। ये टाइपराइटर पहला कमर्शियल टाइपराइटर था। इसका इस्तेमाल ज़्यादातर ऑफिसों में हुआ करता था, मगर इसमें भी कमियां बहुत थी। इसको सुधार करते हुए साल 1868 में क्रिस्टोफर लॉथम सोल्स और आविष्कारकों ने मिलकर एक ऐसे टाइपराइटर को बनाया जो लोगों को बहुत पसंद आया और ज़्यादा इस्तेमाल में आने लगा। इस टाइपराइटर में क्वर्टी कीबोर्ड था, जो आज के कीबोर्ड में भी इस्तेमाल किया जाता है। ये सारे टाइपराइटर मैकेनिकल थे, इसलिए कभी कभी टाइप करने में बटन फंस जाते थे। क्वर्टी कीबोर्ड के बाद टाइपिंग करना आसान था। ये टाइपराइटर काफ़ी अच्छा था, लेकिन टाइप करते समय हुप स्ट्राइक मैकेनिज्म की वजह से टाइप करने वाले इंसान को क्या टाइप हो रहा था वो दिख नहीं पाता था। 19वीं सदी में टाइपराइटर में सुधार किए गए। हुप स्ट्राइक की जगह फ्रंट स्ट्राइकिंग तकनीक से क्या टाइप हो रहा है टाइप करने वाले इंसान चेक कर सकता था। शुरू के टाइपराइटर में कलर चेंज करने वाला ऑप्शन भी हुआ करता था। वक्त के साथ इलेक्ट्रिक टाइपराइटर भी बनना शुरू किया गया। अब हम जानते ही हैं, जैसे ही कंप्यूटर्स हमारी ज़िंदगी में आना शुरू हुआ, तो काफ़ी सारे फीचर्स के साथ आया, जिसमें एक फीचर टाइपराइटर भी है।